morning, students. Today I will teach you the second chapter of Practical Design Drawing and Estimate 1, second year Electrical Utility Polytechnic. Video number 201 means chapter 2, topic number 1. वायरिंग डायग्राम या फिर क्या सकते हैं आप सिंपल तरह के लिखिए डायग्राम्स क्या होता है जैसे भी आपको इलेक्ट्रिकल की कोई फिटिंग करनी है या कोई फिटिंग के लिए प्लान करना है तो हम हर किसी के आईटी वाले के पास जाके ये नहीं कहेंगे कि ऐसे कर हम उसे एक डायग्राम्स दे देंगे, ठीक है। जिस डायग्राम्स की हेल्प से वो पढ़ेगा कि कहाँ क्या चीज़ लगानी है, कैसे वायरिंग करनी है, कैसे पाइप लगाना है, कहाँ पे मेन स्विच होगा, कहाँ पे स्विच बोर्ड होगा, कहाँ पे लाइट होगी, कहाँ पे फैन होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इन सारी चीज़ को बताने के लिए हम डायग्राम्स का यूज़ करते हैं। कौन सा डायग्राम है? इलेक्ट्रिकल डायग्राम। अब इलेक्ट्रिकल डायग्राम देखें तो हम कई प्रकार के होते हैं। मेनली वैसे आपको 3 डायग्राम्स पढ़ने हैं। पहला है वायरिंग डायग्राम, दूसरा है लेआउट डायग्राम, तीसरा है स्कीमेटिक डायग्राम है तीन डायग्राम है। इन 3 डायग्राम्स की हेल्प से आप कहीं भी फिटिंग कर सकते हैं। अच्छा, जो वायरिंग डायग्राम है ये फर्दर 2 कैटेगरीज में डिवाइड करा है। अलग अलग ही होते हैं पर इसमें क्या है, मैं आपकी 2 कैटेगरीज के अंदर आपको बता रहा हूँ। लूपिंग वायरिंग डायग्राम, डायग्राम्स, जॉइंट बॉक्स वायरिंग डायग्राम। अगर आप चाहें लेआउट डायग्राम में एक डायग्राम आपका और होता है जिसको हम बोलते हैं सिंगल लाइन डायग्राम, यहीं पे इसी का एक पार्ट होता है। ठीक है, इसे शॉर्ट में हम SLD बोलते हैं। वायरिंग डायग्राम को हम शॉर्ट में बोलते हैं WD। स्कीमेटिक डायग्राम को हम शॉर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं SD से। स्कीमेटिक डायग्राम SD, वायरिंग डायग्राम WD, सिंगल लाइन डायग्राम SLD। इन सारे डायग्राम्स को मैं 1 बाय 1 आपको समझा देता हूँ। ये सेकंड चैप्टर का आपका पहला टॉपिक है। इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि कैसे हम डायग्राम्स बनाते हैं और किस किस चीज़ की में ज़रूरत पड़ती है। पहले आपका सिंगल लाइन डायग्राम। सबसे पहले वायरिंग में क्या होता है, आप कोई पाइप लगाते हैं, या तो आप कोई पाइप लगाते हैं या फिर अंडरग्राउंड के लिए दीवार के अंदर तक लगाते हैं, या बैटन लगाते हैं, या फिर क्लिप लगाते हैं जहां आपको वायरिंग करनी है।
ये जो आपका सिंगल लाइन डायग्राम है उस वे या रास्ते को दिखाता है जहां आप वायरिंग करते हैं, उस वे या रास्ते को दिखाता है जहां आप वायरिंग करते हैं। फॉर एग्जांपल जब मुझे आपको यहाँ पे मैं कोई आपकी ये वॉल है, ये कोई दीवार है, इस दीवार में आपकी यहाँ लेफ्ट सप्लाई अवेलेबल, तो आप यहीं से वायरिंग करनी चालू करेंगे। यहाँ से आपने एक पाइप लगाना चालू करा, नीचे आए, एक स्विच बोर्ड लगा, स्विच बोर्ड, यहाँ आपने एक लैंप लगा और इसमें एक स्विच दे दिया, सिंगल वे स्विच क्या दे दिया आपने, सिंगल वे स्विच। यहाँ से सप्लाई आई, ये पाइप आया, पाइप यहाँ गया, पाइप आगे गया और ये बल्ब गया, ये हो गया आपको सिंगल लाइन। सिंगल लाइन डायग्राम में हम उस पाइप के अंदर या बैटरी के अंदर कितनी वायर है ये भी दिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर 2 लाइन खींचता हूँ उसका मतलब है कि इसमें 2 वायर है। अगर मैं एक लाइन खींचता हूँ और इस पर 3 लिख देता हूँ तो इसका मतलब क्या है, इसमें 3 वायर है। मैं यहाँ पर 2 लाइन खींच देता हूँ, ये 2 वायर, यहाँ पर 2 लाइन खींच देता हूँ, 2 वायर। एक लाइन खींच के आप जितने भी नंबर लिख देंगे ना वो उसमें उतनी वायर्स हो जाएंगे। अब इसी का ही मैं वायरिंग डायग्राम, ये फिर मैंने बोर्ड ले ली, ये कोई दीवार है, एक्चुअली मैं इसको एक दीवार मानता हूँ क्योंकि फिटिंग जो है कि दीवार पर करके दिखा रहा हूँ, उसमें लेफ्ट साइड पे आपकी सप्लाई अवेलेबल है। 90% केस में आपके सिलेबस में ये ही एग्जाम्पल लिए जाते हैं। वॉल पे डिजाइनिंग आपके जब आगे जाएंगे नेक्स्ट चैप्टर्स में जाएंगे तो आपको पूरे घर की वायरिंग जब दिखाई जाएगी तब आपका इन छोटे छोटे एग्जाम्पल्स को मिला के आपको पूरी वायरिंग बताई जाएगी। पहले आप हल्के की वायरिंग देखें। वायर डायग्राम में क्या होता है, हम 2 वायर्स को लेके फेस और न्यूट्रल, 2 वायर्स को लेके हम पूरे कनेक्शन दिखाते हैं, सप्लाई से लेके आपके इलेक्ट्रिकल अप्लायंस तक। मैं इसी का ही वायर डायग्राम बताता हूँ। जब मैंने पाइप यहाँ लगाया है ऐसे, मेरी वायर भी इस पाइप के अंदर चलनी चाहिए, इस पाइप के अंदर वायर चलिए, तो एक होती है फेस, एक होता है न्यूट्रल। फेस को मैं ब्लू से दिखा देता हूँ और न्यूट्रल को ब्लैक से। एक्चुअली क्या है, न्यूट्रल वायर आपकी ऊपर आती है, ये होगी एंड सप्लाई आपकी यहाँ अवेलेबल थी। सप्लाई का मतलब है आपके 2 वायर्स, न्यूट्रल और फेस। इसके बाद ये आएंगे, ब्लू से दिखा रहा हूँ मैं आपकी, ये P मतलब फेस। ओके, यहाँ स्विच बोर्ड का, स्विच बोर्ड में सिंगल वे स्विच लगाएं। ये इसका वर्किंग सिंबल है स्विच का, ये वर्किंग सिंबल है स्विच का, ठीक है। यहाँ पे आपका बल्ब है। न्यूट्रल आपका डायरेक्ट आ जाएगा, न्यूट्रल को हम हमेशा ब्रेक लाइन या डॉटेड लाइन से दिखाते हैं, डैश लाइन से दिखाते हैं। यहाँ से आई लाइन, इसमें यहाँ से निकला वायर और ये आपका बल्ब लैंप में चला। जब आप इसे ऑन करेंगे तो ये दोनों टर्मिनल के बीच कनेक्शन हो जाएंगे या फिर स्टेप ज्वाइंट हो जाएगा। ये आपका लैंप है, ये स्विच बोर्ड है और ये सिंगल वे स्विच। क्लियर है? अब मैं आपको बताता हूँ स्कीमेटिक डायग्राम। स्कीमेटिक डायग्राम में क्या होता है, आपके जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है उनके कनेक्शन कैसे करे जाएंगे, 2 फेस और न्यूट्रल के बीच में, बस दैट्स ऑल, वो दिखाया जाता है। सारे अप्लायंस उसमें दिखाए जाते हैं। ऊपर एक लाइन खींचते हैं जिसको हम बोलते हैं
फेस, नीचे एक लाइन खींचते हैं जिसको बोलते हैं न्यूट्रल। उनके बीच में सारे कनेक्शन दिखाते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसी को लेकर मैं फेस, फेस के बाद एक वर्किंग सिंबल ऑफ स्विच, इसके बाद ये आपका लैंप लगा जाता है, उसके बाद ये न्यूट्रल से कनेक्ट। देखिए यहाँ पे क्या है, फेस, फेस के बाद आपका एक स्विच लगा है, स्विच के बाद आपका लैंप है। ऐसे यहाँ पे फेस, फेस के बाद स्विच, स्विच के बाद लैंप, लैंप के बाद न्यूट्रल। ये आपका वायरिंग डायग्राम हो गया। वायरिंग डायग्राम में दो टाइप रहते हैं, लूपिंग डायग्राम और जॉइंट बॉक्स डायग्राम। इन दोनों में एक्सप्लेन करता हूँ। सिंगल लाइन डायग्राम आपका हो गया, ठीक है। इसके मतलब डायग्राम दो पार्ट रहेगा, लेआउट डायग्राम और लेआउट डायग्राम। क्या है आपका लेआउट डायग्राम में आप में क्या करते हैं हम, जब भी कोई बिल्डिंग होती है, उस पूरी बिल्डिंग में हम सिंगल लाइन डायग्राम ड्रॉ करते हैं, जहाँ से हमें वायर लेके जाते हैं। दैट इज कॉल्ड अवर लेआउट डायग्राम। दैट इज कॉल्ड अवर लेआउट डायग्राम्स। अब मैं आपको बताता हूँ लूपिंग और जॉइंट बॉक्स। ये बता दें छोटा कर देते हैं, ये ले लेते हैं, ये वाला पार्ट ले लेते हैं, इसको एक्सप्लेन करने के लिए वायर डायग्राम बनाना। लूपिंग में मैं दो बल्ब लेता हूँ, देखें फेस आया, नीचे गया, दोनों उसमें कनेक्शन गए, एक पर पे लगा दिया, एक यहाँ से एक वायर गई, यहाँ से एक वायर गई जो आपके लास्ट वाले में जाएंगे, इससे एक वायर गई जो आपके सेकंड में, बात रह गई न्यूट्रल। न्यूट्रल ऊपर ऊपर चलेगा दो डॉट में। ये क्या हो रहा है आपको, एक फेस आया था और दो पार्ट में जुड़ा है, ये है आपका लूपिंग, या मैं यहाँ पे हूँ लूपिंग, ये लूपिंग कनेक्शन हो रहा है। जॉइंट बॉक्स कनेक्शन क्या कहते हैं, जॉइंट बॉक्स में हम हर उसके लिए हर एक कनेक्शन में दो कनेक्शन में कन्वर्ट करने के लिए जॉइंट बॉक्स यूज करते हैं। जैसे ये यहाँ से लाइन आ रही है, ये लाइन जा रही है और एक लाइन नीचे आ रही है, तो एक लाइन को दो पार्ट में डिवाइड करने के लिए जॉइंट बॉक्स यूज करते हैं। अगर मैं यहाँ पर न्यूट्रल में जॉइंट बॉक्स रख दूँ तो आपका ये जॉइंट बॉक्स